करवाई थी? पोएम माय फैमिली के ऊपर पोएम करवाई थी ना? समझ में आ गई थी सबको? तो आज मैं अगली एक्टिविटी करूंगी कार्य शतक 13। कार्य शतक कौन सा? 13। इसमें मैं जानवरों के बारे में बताऊंगी आपको। जानते हो आप जानवर कौन कौन से थे? कुत्ता, बिल्ली, हिरण, गाय, ऊंट, चीता, बकरी। इसमें बताना आप सब, ठीक है ना? ठीक है? वेरी गुड। और ये वेरी गुड। ये और ये और ये वेरी गुड। और ये बंदर। वेरी गुड। नक्शीदा खड़ी हो। ये क्या है? वेरी गुड। नक्शीदा के लिए ताली बजाओ। बैठ जाओ। आरो ये क्या है? हाथी। वेरी गुड। आप के लिए ताली बजाओ। विनोद अविनाश से पूछो। ये बाघ। तेंदुआ। हाँ ठीक। वेरी गुड। ताली बजाओ। दिव्या ये हिरण। वेरी गुड। ताली बजाओ। गुंजन ये क्या है? गेंडा। वेरी गुड। ताली बजाओ दिव्या के लिए भी। अंशु ये क्या है? अंशु लोमड़ी। वेरी गुड। अंशु के लिए ताली बजाओ। रवीना ये क्या है? तेंदुआ। वेरी गुड। ताली बजाओ। ये जिराफ। वेरी गुड। ये क्या है? बांदर। अरे बंदर है। वेरी गुड। ये हिरण। हिरन। गुन्नू गुन्नू बताएगी। गुन्नू ये क्या है? नहीं बताएगी। अंशु बताएगा। एलिफेंट। वेरी गुड। बैठ जाओ। अंशु के लिए ताली बजाओ। गुन्नू बताएगी। ये क्या है गुन्नू? गेंडा। वेरी गुड। बैठ जा। किसका नाम नहीं आया हो? क्या नाम है तेरा? रश्मि। खड़ी हो रश्मि। ये क्या है? तेंदुआ। वेरी गुड। ताली बजाओ। आ गया ना सबको? पता है ना कौन कौन से? कौन सा? ये नहीं ये वाला मैं दीदी नहीं अबे ये वाला। हाँ ये क्या है? नहीं ये नहीं और कौन सा वाला ये वाला? चीता। हाँ चीता। चीता। वेरी गुड। कंगारू। कंगारू भी है। पता है ना सबको जानवर के बारे में? समझ गए अच्छे से? हाँ और तो नहीं पूछे और खड़े हो के वैसे ही बताओ। अंशु खड़े हो। एनिमल्स नेम बताओ। बताओ बताओ। अभी क्या क्या बताएंगे? चीता, शेर, लोमड़ी, कंगारू, पांडा। वेरी गुड। वेरी गुड। बताया।